बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ह्यूमन नेचर यूट्यूब चैनल। कायनात के वहदतो ला शरीक अल्लाह के आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल अहले बैत तहार अलैहिस्सलाम पर अनलिमिटेड दरूद व सलाम भेजने के बाद हम चलते हैं आज के पहले सुनहरी अल्फाज। अमीर मोमिनीन हज़रत इमाम मौला कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला अज़्ज़ वजल लंबी उम्मीदें बांधने वाले शख्स से हमेशा नाराज़ रहता है। नई आने वाली वीडियो तक इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। अल्लाह अपना बहुत